यह गाय ऑफिस से घर जा रही थी। तभी कुछ हरामी बंदर रोड पर जुआ खेल रहे थे और दारू पी रहे थे और गाय को बंदर रोक लेते हैं और गाड़ी पर से उतारते हैं। गाय को जबरदस्ती दारू पिलाने लगते हैं, जिसके कारण गाय को चक्कर आ जाता है और गाय जमीन पर गिर जाती है। कुछ देर बाद एक भला आदमी आता है, फोन करके एम्बुलेंस बुलाता है। एम्बुलेंस आती है, डॉक्टर एम्बुलेंस से जल्दी से उतरते हैं और गाय को एम्बुलेंस में लादकर अस्पताल ले जाते हैं और डॉक्टर गाय को पानी चढ़ाते हैं और इंजेक्शन लगाते हैं, दवा भी खिला देते हैं। धीरे धीरे गाय ठीक हो जाती है। ये क्या, आपने इन डॉक्टरों के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया?